हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज हम लोग खेत में आ गए हैं। आप लोग देख सकते हो कि मेरे पीछे यहाँ पर पूरा खेत ही खेत है। दिखाता हूँ आपको, रुको। तो दोस्तों, ये हमारा खेत है और खेत में आप लोग देख सकते हो इस साल हमने खेत में कपास किया है। कपास हमारा इतना इतना हो गया है, देख सकते हो। और यहाँ पे तुअर है और यहाँ पे चौड़ी है, आप लोग देख सकते हो। ये चौड़ी लग गई है, खाने लायक हो गई है, आप लोग देख सकते हो। और खेत के आजू बाजू में देख सकते हो कपास ही कपास है, चारों तरफ कपास ही है। हमारे यहाँ दोस्तों ज़्यादातर किसान खेत में ही कपास ही करते हैं। आप लोग देख सकते हो चारों तरफ कपास ही कपास है। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।